दोस्तों, ईद का दिन था। हमारे प्यारे नबी के घर में खाने को कुछ नहीं था। हज़रत आयशा ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, आज ईद का दिन है और आपकी आदत है कि आप किसी भी साइल को खाली हाथ वापस नहीं जाने देते, और ईद के दिन तो ज़्यादा सवाल ही आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा की परेशानी को समझ गए। आप उठे, आपने वज़ू फरमाया और मस्जिद की तरफ तशरीफ़ ले गए। कुछ ही देर बाद जब वापस आए तो आपने देखा कि हज़रत आयशा बिला झिझक अनाज तकसीम कर रही हैं। तो आपने पूछा कि ये अनाज कहाँ से आया है और क्या बाकी अज़वाज मुतहरात का हिस्सा निकाला गया है। तो हज़रत आयशा ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, ये सारा अनाज हज़रत उस्मान ने भेजा है।